Hi guys, good morning. Welcome back to Pandu English Academy. Today I am with new video. This video belongs to class 9th, lesson number 2, the sound of music and the Shehnai of Bismillah Khan. This is the third part of this lesson. I have published two more video of these lessons. One video for the sound of music, another video for the Shehnai of Bismillah Khan. So before watching this video, I recommend you should go through these videos also. Then you can understand the third part. You can search two video in my channel's playlist, Pandu English Academy's playlist. Class 9th is their playlist. You can find out there. Or I'll give the link of this video in the description. That is the below a description icons. You can find out from there. Yes, I request those who are new on these channels to like it, subscribe it, comment it, and share with your friends. In these lessons, in this video, we'll discuss the question answer of these two parts. This is the dedicated video for the question answer. Watch the video completely till end and try to understand. All the questions are very good. Now, without delaying, proceed for the lesson. First, the question answer, the sound of music ke honge, uske baad mein the Bismillah Khan. Second lesson mein two part hai, the sound of music and the Shehnai of Bismillah Khan. Two part hain. Two parts ke alag alag question isi video ke andar milenge aapko. So this is the first part, the sound of music. The first question of this lesson is a question number 1. How old was Evelyn when she went to the Royal Academy of Music? Jab Evelyn naam ki girl humne lesson mein padha hai, she was deaf ho gayi thi, fir bhi usne music ko bahut achhi tarah se play kiya. So jab wo ट्रेनिंग के लिए रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक लंदन में गई थी तो वो कितने साल की थी ये इसमें बताना है. बाय द टाइम सी वो 16 ईयर ओल्ड, जब वो गई थी तो 16 ईयर ओल्ड की थी. व्हेन शी टूर्ड या विजिटेड द यूनाइटेड किंगडम विद अ यूथ ऑर्केस्ट्रा एंड हैड डिसाइडेड टू मेक अ म्यूजिक हर लाइफ, तो वो 16 ईयर की थी. व्हेन वाज डीफनेस फर्स्ट नोटिस्ड, व्हेन वाज इट कंफर्मड, सबसे पहले डीफनेस को कब नोटिस किया गया, पेरेंट्स को कब पता चला कि उनकी लड़की डीफ है, बहरी है. और ये पहले तो डाउट कब हुआ, फिर ये कंफर्म कब हुआ, दोनों को हमें बताना है. व्हेन शी वाज 8 ईयर ओल्ड हर डीफनेस वाज नोटिस्ड, वो 8 साल की तभी उनके पेरेंट्स ने उसको नोटिस कर लिया था कि उनकी लड़की डीफ है. एंड इट वाज कंफर्मड व्हेन शी वाज 11 ईयर ओल्ड, दिस इज वाज. This is was, W has been missed here. This is, she was 11 year old. Understood? Next, third lesson, third question of this lesson. Where did she get her training for music? उसने अपनी musical training कहाँ ली थी? She got her training in the prestigious the Royal Academy of Music in London में उसने training ली थी. Then, how did her parents come to know that their daughter was deaf? उनके पेरेंट्स को ये कब पता चला कि उनकी डॉटर डीफ है, तो देखते हैं हम. शी डिड नॉट रिएक्ट टू देयर पेरेंट्स, जब भी पेरेंट्स उसको बुलाते, उसे आवाज लगाते, उसे कुछ कहते, वो रिएक्ट नहीं करती थी. कैसे पता चला, तो इस तरह से पता चला, व्हेन दे कॉल्ड जब उसे बुलाते थे, बट स्टूड स्टिल, खड़ी रहती थी. पेरेंट्स उसे बुलाते लेकिन वो हिलती नहीं थी. ग्रेजुअली हर मार्क्स स्टार्टेड डिक्रीज, फिर उसके मार्क्स भी डिक्रीज होने शुरू हो गई. हर हेडमिस्ट्रेस अस्ड हर पेरेंट्स टू टेक हर टू ए स्पेशलिस्ट टू गेट एग्जामिन्ड, और फिर उसके हेडमिस्ट्रेस ने कहा कि इस बच्ची को आप स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास लेके जाइए और इसकी जांच करवाइए, इसकी क्या प्रॉब्लम है. देन इट वॉज कम टू नोन दैट देयर डॉटर वॉज डीफ, दिस इज द आंसर. नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन, हाउ डिड हर हेडमिस्ट्रेस एंड द स्पेशलिस्ट एडवाइज, व्हाट डिड एडमिनिस्ट्रेटर्स एंड स्पेशलिस्ट एडवाइज्ड हर पेरेंट्स, जब वो उसे एक स्पेशलिस्ट के पास लेके गई
और उसकी हेड मिस्ट्रेस को जब पता चला कि सी वॉज ए ब्लाइंड है, सी वॉज ए डीफ नॉट ब्लाइंड है, तो उन्होंने क्या एडवाइस दी? तो क्या दी? दे वर एडवाइज दी, उनके पेरेंट्स को एडवाइस दी गई थी दैट सी शुड बी फिटेड विद द हियरिंग एड्स, कि इसे इसके कुछ हियरिंग एड्स हम लगा देंगे। हियरिंग एड्स का मतलब होता है सुनने की जो मशीन जो आती है, जो सुनने में हेल्प करेगी, वो हम इसके लगा देंगे। एंड सेंट टू ए स्कूल फॉर डीफ, और इसे हम एक ऐसी स्कूल भेजेंगे जो डीफ के बच्चों को स्पेशली टीच करवाती है। इन दिस वे दे एडवाइज्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ दिस लेसन, वो डिड हर हेड मिस्ट्रेस एंड स्पेशली एडवाइज हर पेरेंट्स, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन, वो डिड द पर्सुएशनिस्ट रोन फोर्ब्स से डू टू मेक हर रियलाइज द साउंड। अब ये हो गया था कि बच्ची डीफ है, सुन पाती नहीं है, तो एक पर्सुएशनिस्ट रोन फोर्बे थे, उन्होंने एक अलग तरह का प्रयास किया ताकि उससे साउंड का एहसास करवाया जा सके। उन्होंने वो क्या किया और कैसे किया, वो हमें बताना है। द पर्सुएशनिस्ट रोन फोबस से बिगेन्स ट्यूनिंग टू लार्ज ड्रम, ट्यूनिंग टू लार्ज ड्रम टू डिफरेंट नोट्स, अलग अलग नोट में दो बड़े बड़े ड्रम बजाने शुरू किए टू डिफरेंट नोट में, ताकि उसे साउंड के बीच में डिफरेंस का पता चल सके। क्योंकि वो सुन नहीं पा रही थी, तो सुनाने के लिए क्या था, उसे कुछ फीलिंग करवानी थी। जैसे उसे एक स्टेज पे खड़ा कर दिया, वो तेज से आवाज चलाई, जैसे कि हमारे आसपास में डीजे बजता है तो हमारे आसपास की वस्तुएं हिलने लगती है, उसका वाइब्रेशन हमें फील होता है, वैसा भी उसने किया। क्या किया फिर उसने? ही वुड सेड डोंट लिसन थ्रू द ईयर, यदि आप कानों से नहीं सुन सुन सकती, ट्राई टू सेंस इट सम अदर वे, कोई और तरीके सुनने की कोशिश कीजिए। मतलब वो उसी वाइब्रेशन के माध्यम से, जैसे हम स्टेज पे होते हैं और अगर लकड़ी का स्टेज बना हुआ है, उसके आसपास में अगर डीजे साउंड बज रहा है तो वो हिलता है ना, तो वैसा भी यहाँ था। शी रियलाइज द वाइब्रेशन अराउंड हर इन द एयर, और जब उसने तेज स्पीड में ड्रम्स बीट किए तो उसने उसके टोन को उसने फील किया, वाइब्रेशन को फील किया, वो समझने लगी दिस। देन सेवेंथ क्वेश्चन, हाउ डिड सी गेट सेंस ऑफ जाइलोफोन वाइब्रेशन, और इसको एक दूसरी लैंग्वेज में दूसरे तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हाउ डिड सी हियर द म्यूजिक। एक क्वेश्चन ये है कि वो म्यूजिक कैसे सुनती है, या मैं कह सकते हैं कि जाइलोफोन को जब वो प्ले किया करती थी तो उसकी वाइब्रेशन को वो सेंस कैसे करती थी। दोनों एक आंसर एक ही होगा, बाय लीनिंग अगेंस्ट द ड्रम, जब वो जाइलोफोन के ऊपर लीनिंग, लीन का झुकी हुई होती थी, उसको बीट करते हैं तो झुका हुआ रहना पड़ता है। शी कैन फील द वाइब्रेशंस, तो वो वाइब्रेशन फील किया करती थी। शी एक्सप्लेन, वो बताती है, इट पोर्स थ्रू, इट का मतलब उसका वाइब्रेशन, उस जाइलोफोन का ड्रम का वाइब्रेशन, इट पोर्स इन थ्रू एवरी पार्ट ऑफ माय बॉडी, ये जब साउंड इससे निकलती है, पोर का मतलब होता है कि उडेलना, उडेलना का मतलब आप एक कप से दूसरे कप में जो पानी डालते हैं, तो पानी के डालने की जो प्रोसेस उसको पोर बोलते हैं, तो यहाँ पोर का मतलब जो साउंड उससे निकलती है जाइलोफोन से, वो उसकी बॉडी में एंटर करती है। ओके, पोर, पार्ट्स ऑफ माय बॉडी, इट टिंगल्स इन द स्किन, वो कहते हैं कि जब साउंड वाइब्रेट होती है तो मेरी बॉडी के ऊपर टिंगल करती है, मूव करती है, माय चिक्स बोन एंड इवन माय हेयर में भी टिंगल करती है। व्हेन सी प्ले द जाइलोफोन, वो कहते हैं जब जाइलोफोन प्ले करती हूँ, आई कैन सेंस द साउंड पासिंग थ्रू द स्टिक इन टू हर फिंगर्स, जो उसके हाथ में स्टिक होती है ड्रम बीट के बीटिंग के लिए, वो कहती है कि जब मैं बीट करती हूँ तो स्टिक्स के टच होने से जो वाइब्रेशन क्रिएट होता है वो मेरे हाथों में आता है, इस तरह से वो मेरी बॉडी में पूरी में चला जाता है। दिस इज द ग्रेट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नाउ व्हाट अवार्ड्स वाज कन्फर्ड ऑन हर इन 1991 बाय द रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटी, फिलहार्मोनिक सोसाइटी द उसे कौन से अवार्ड दिए गए थे? इन 1991 शी वाज अवार्डेड या प्रेजेंटेड विद द रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटीज प्रेस्टीजियस सोलोइस्ट ऑफ द ईयर अवार्ड, सोलोइस्ट ऑफ द ईयर अवार्ड उसको दिया गया था, दो सोसाइटी का सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड था, क्योंकि वो सोलो डांसर थी, सोलो म्यूजिक प्लेयर थी। देन व्हाट डिड ए पर्सुएशनिस्ट जेम्स ब्लेड से अबाउट हर डीफनेस एंड सक्सेस, ये दूसरा एक पर्सुएशनिस्ट है, पहले रोन फोबस आया था, ये जेम्स ब्लेड से उसने क्या कहा था, जो लेसन की पहली हेडलाइन है वो यही है, मास्टर
जेम्स होवे से इज गॉड मे हैव टेकन हर हियरिंग्स, उसने कहा कि भगवान ने उसे सुनने की क्षमता तो ले ली है, बट ही यहाँ भगवान के लिए गॉड के लिए आया है, ही हैज गिवन हर बैक समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, लेकिन उसने बदले में बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज दी है, व्हाट वी हियर सी फील्स, जो चीज हम सुनकर करते हैं वो अनुभव करके फील करके करती है, और मोर डीपली देन एनी ऑफ अस, जो हमसे कहीं ज्यादा अच्छा है, दैट्स व्हाई सी एक्सप्रेसेज म्यूजिक सो ब्यूटीफुली, इसीलिए वो म्यूजिक को बहुत अच्छे से प्ले कर सकती है, बिकॉज सी सेंस द म्यूजिक, वो म्यूजिक को सेंस करती है। वो डिड यंग म्यूजिशियंस एन रिसलिन से अबाउट हर एंड हर लाइफ, अब दूसरा यंग म्यूजिशियंस एन रिसलिन ने उसके जीवन के बारे में क्या कहा, अपार्ट फ्रॉम रेगुलर कंसर्ट, वो कहता है रिचलिन ने कहा था कि रेगुलर कंसर्ट के अलावा, रेगुलर कंसर्ट का मतलब रेगुलर प्रोग्राम के आयोजन के अलावा, प्रोग्राम की जो आयोजन हुआ करते थे उसके अलावा, इवेलिन ऑल्सो गिव्स फ्री कंसर्ट इन प्रिजन एंड हॉस्पिटल्स, कि इवेलिन जो है फ्री में प्रिजन हॉस्पिटल में अपने प्रोग्राम आयोजित किया करती थी, शी ऑल्सो गिव्स हाई प्रायोरिटी टू क्लासेस फॉर यंग म्यूजिशियंस, वो यंग म्यूजिशियन की क्लास को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दिया करती थी, एंड रिसलेन ऑफ द बेथोवन फंड फंड फॉर डीफ चिल्ड्रन से सी इज असाइनिंग इंस्पिरेशन फॉर डीफ चिल्ड्रंस, उन्होंने कहा कि वो डीफ चिल्ड्रंस के लिए एक साइनिंग इंस्पिरेशन है, एक मोटिवेशन है, सो दीज आर द व्यूज ऑफ रिसलेन अबाउट इवेलिन। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 11, हु हेल्प्ड हर टू कंटिन्यू विद म्यूजिक, व्हाट डिड ही डू एंड से, इवेलिन को म्यूजिक में कंटिन्यू रहने के लिए किसने हेल्प की और उसने उसको क्या करके दिया, क्या किया, तो हम पढ़ेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन इज वन फॉर बी हेल्प हर टू कंटिन्यू विद म्यूजिक, उसने उसके म्यूजिक में कंटिन्यू रहने की हेल्प की, उसके पेरेंट्स ने भी उसको हेल्प की, ही मेड ही का मतलब है रोन फोबस मेड हर सेंस द वाइब्रेशन एज साउंड, उसने वाइब्रेशन को साउंड के रूप में उसके सेंस करवाया, ये उसका प्रयास था। नेम ऑफ द वेरियस प्लेसेस एंड कॉजेस फॉर विच इवेलिन परफॉर्म, सो इवेलिन ऑडिशन फॉर द रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक एंड टूर द यूनाइटेड किंगडम्स विद यंग ऑर्केस्ट्रा, शी हैज टूर्ड ऑन दिस प्लेसेस। नाउ दीज आर द क्वेश्चन फॉर द फर्स्ट पार्ट ऑफ द लेसन दैट इज नोन एज ए द साउंड ऑफ म्यूजिक, नाउ वी लर्न अबाउट ए सेकेंड पार्ट ऑफ सेकेंड लेसन दैट इज शहनाई ऑफ बिस्मिल्ला खान, सो वी लर्न देयर, इस पार्ट का फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड औरंगजेब बैन द प्लेइंग ऑफ फुंगी, और सबसे पहले ये लेसन में ये औरंगजेब ने फुंगी के प्लेइंग को बैन क्यों कर दिया था, सो आंसर इज औरंगजेब बैन द प्लेइंग ऑफ फुंगी बिकॉज इट गेव ए श्रिल अनप्लीजेंट साउंड, क्योंकि इसे अनप्लीजेंट साउंड निकला करती थी, एक तिक्की आवाज कर्कश आवाज निकलती थी जो हर आदमी को सुनने में अच्छी नहीं लगती थी, इसीलिए उसको बैन कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेयर वॉज द शहनाई प्ले ट्रेडिशनली, हाउ डिड बिस्मिल्ला खान चेंज दैट ट्रेडिशन, अब ये बताना है कि शहनाई का जब इन्वेंशन हुआ, जब शहनाई सबसे पहले आई तो पहले इसको कहाँ प्ले किया जाता था, ट्रेडिशनली परंपरागत रूप से शहनाई को कहाँ बजाते थे, और जब बिस्मिल्ला ने इसमें अपने एफर्ट्स डाले, जब इसमें इनपुट डाले, जब इसको कुछ नए इन्वेंट किए, कुछ नई राग्स इन्वेंट की, तो फिर वो कहाँ कहाँ प्ले होने लगी, ये हमें बताना है, तो ये बताएगा यहाँ पे, ट्रेडिशनली द शहनाई वॉज प्लेड इन सोशल फंक्शंस, किंग्स रॉयल कोर्ट एंड इन टेम्पल, यहाँ पे ये प्ले हुआ करती थी, बट सिंस बिस्मिल्ला इन्वेंटेड सम मोर ट्यून राग्स इट हैज बिकम पॉपुलर वर्ल्ड वाइड, जब से बिस्मिल्ला खान ने कुछ नई राग इन्वेंट की, नई राग आविष्कृत की, निकाली, खोज की, उसके बाद से इसको हर समय वर्ल्ड वाइड इसको प्ले किया जाना लगा, दिस इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नाउ नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ दिस पार्ट, क्वेश्चन नंबर थर्ड, व्हेन एंड हाउ डिड बिस्मिल्ला खान गेट इज फर्स्ट ब्रेक, बिस्मिल्ला खान सबसे पहले पॉपुलरली जनता के सामने कब आए, कब उन्होंने सबसे पहले अपने टैलेंट से जनता को रूबरू करवाया, कब उन्होंने अपना फर्स्ट प्रोग्राम दिया और कहाँ दिया, ये हमें बताना है, विद द ओपनिंग ऑफ ऑल इंडिया रेडियो इन लखनऊ इन 1938 केम बिस्मिल्लास बिग ब्रेक, जब 1938 में ऑल इंडिया रेडियो का लखनऊ में इनोग्रेशन हुआ, उसमें बिस्मिल्ला खान ने फर्स्ट
अपना ब्रेक, अपना फर्स्ट इंट्रोडक्शन और फर्स्ट अपना ऑडिशन दिया था, ही सून बिकेम ऑफन हर्ड सनाई प्लेयर ऑन रेडियो। उसके बाद से वो रेडियो पर प्राय सुनने जाने वाले कलाकार बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, वेयर डिड बिस्मिल्ला खान प्ले द सहनाई, वेयर डिड बिस्मिल्ला खान प्ले द सहनाई ऑन 15 अगस्त 1947 एंड वाई वॉज द इवेंट हीरो हिस्टोरिक। तो हमें बताना है, व्हेन इंडिया इनॉग्रेटेड ऑन 15 अगस्त 1947 बिस्मिल्ला खान बिकेम द फर्स्ट इंडियन टू ग्रीट द नेशन विद हिज सहनाई। कहाँ प्ले की थी? रेड फोर्ट में, जहाँ पे फ्लैग होस्टिंग हुई थी। ही फोर्ड हिज हार्ट आउट टू द रा कफी, उस दिन रा कफी सिंग की थी फ्रॉम द रेड फोर्ट टू द ऑडियंस। कहाँ प्ले की थी? रेड फोर्ट में। ये स्टोरी क्यों है? क्योंकि उन्होंने फर्स्ट इंडियन थे जिन्होंने सहनाई को इंडिया के लिए प्ले किया और इसी दिन उन्होंने राग कफी को सबसे पहले पोर किया था। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड बिस्मिल्ला खान रिफ्यूज टू स्टार्ट ए सहनाई स्कूल इन यूएसए? बिस्मिल्ला खान ने सहनाई को, सहनाई स्कूल को यूएसए में ओपन करने से मना क्यों कर दिया? वहां के स्टूडेंट ने बिस्मिल्ला खान को कहा कि आप एक अच्छे कलाकार हैं, आप एक यूएसए के अंदर ही आप एक अपनी स्कूल, सहनाई स्कूल ओपन कर लीजिए। तो इसके साथ उस बच्चे ने यह भी प्रोमिस किया कि हम आपको आपके बनारस जो शहर है उसमें जैसा एनवायरनमेंट है, जैसे वहाँ की मंदिर हैं, जैसे वहाँ की घंटियां हैं, जैसा वहाँ का कल्चर है, वैसा यहाँ क्रिएट कर देंगे। फिर भी इतना करने के बावजूद भी बिस्मिल्ला खान ने मना कर दिया, क्यों कर दिया वो हम देखेंगे। बिस्मिल्ला खान रिफ्यूज टू स्टार्ट ए सहनाई स्कूल इन यूएसए बिकॉज एट फर्स्ट, पहली बात ये थी कि वो इज द लवर ऑफ हिज कंट्री, पहली बात ये थी कि अपने देश को छोड़ना नहीं चाहता था। सेकंड एंड सेकंड, द एटमॉस्फेयर लाइक बनारस कुडंट बी क्रिएटेड देयर, क्योंकि बनारस के जैसा एटमॉस्फेयर वहां क्रिएट नहीं किया जा सकता था। इसके अलावा उन्होंने मोर थिंग वी कैन एट, उस बिस्मिल्ला खान ने उस लड़के से ये भी पूछा था, चलो आप एनवायरमेंट क्रिएट कर देंगे, मंदिर बना देंगे, लेकिन उन्होंने ये भी कहा था कि आप गंगा रिवर को यहाँ ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे? ये भी एक उनके इनकार करने के पीछे बड़ा रीजन था। तो यू कैन एड दिस। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, विच अवार्ड वॉज कन्फर्ड ऑन बिस्मिल्ला खान? बिस्मिल्ला खान को कौन कौन से अवार्ड दिए गए थे? द हाईएस्ट इंडियन सिविलियन अवार्ड भारत रत्न उनको दिया गया था, पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण अवार्ड वर कन्फर्ड ऑन हिम, ये अवार्ड उनको दिए गए थे। दीज आर द क्वेश्चन ऑफ दिस पार्ट, आई हैव एक्सप्लेन ईच एंड एवरी क्वेश्चन वेरी क्लियरली एक्सप्लेन यू। इन स्पाइट ऑफ दिस, इफ यू हैव एनी डाउट, एनी क्वारीज, कमेंट मी, आई विल पर्सनली रीड योर कमेंट, स्टडी योर कमेंट एंड आंसर यू, रिप्लाई यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप इट शेयरिंग, लाइकिंग, कमेंटिंग्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग।